कहीं आप भी अपने बच्चों को थोड़ी सी सर्दी खांसी जुकाम होते ही वो थैला भर भर के एंटीबायोटिक और दिमाग को सुन कर देने वाली कफ सिरप तो नहीं पिलाते? अरे मेरे भाई, कभी अपनी रसोई में भी झांक लिया करो। आप लोगों ने खुद का तो कबाड़ा कर ही रखा है, कम से कम अपने बच्चों को तो छोड़ दो। तुलसी के 4-5 पत्ते, 2-4 काली मिर्च के दाने, जरा सा अदरक का रस और जरा सा शहद मिलाकर इन सबको अच्छे से चटनी जैसी बना लो और अपने बच्चों को इसे दिन में 1 से 2 बार देना प्रारंभ करो। केवल 2-3 दिन की बात है। केवल खांसी की कंडीशन में ही नहीं, बल्कि सर्दी और जुकाम की समस्या में भी ये बहुत अच्छा आराम दिलाता है। कम से कम अपने लिए ना सही, उनके लिए तो अपने घर के खाने की ताकत को पहचान लो।